मैं तो चल चल के थक गई हूँ। वो वाली बेंच वहाँ बैठ जा। चल। चल मैं पानी लेके आया। ठीक है। चल चल के थक गई है ना। हाँ, ये ले पानी। थोड़ा आगे आके दे देना। क्यों तू उठ नहीं सकती? ये ले। तू दे देना। ये ले आलसी। तू आलसी। चल चले आगे शिमला घूमने। तू जा, मैं आ जाऊंगी। क्या हो गया? तू नहीं समझ सकता मेरा दर्द। अरे बता ना, मैं तेरा भाई हूँ, मैं समझूंगा तेरा दर्द। पहले यहाँ बैठ, फिर बताऊंगी। हाँ ले बैठ जाता हूँ। अरे अब बता, नया क्या पेंट दुख है भाई। तेरे को? जिस बेंच पे हम बैठे हैं ना, हाँ हो गया ना उस पंगा। पे अभी अभी पेंट हुआ है। अरे ये तो हमेशा ऐसे ही कटी है भाई। तो यार तूने मेरे को भी फंसा दिया, बहुत गंदी है तू, तेरे को तेरे को। छोड़ मुझे। पैंट फट गई। देखूंगा तेरे को बाद में।